इस चटकारेदार फलूदे के साथ मैं बता रही हूँ आज आपको एक ज्ञान की बात। ध्यान से जुकाम हो रहा हो ना तेज, तो फिर ये रबड़ी फलूदा खाओ और तबीयत को ठीक करो, क्योंकि जहर जहर को मारता है। इसलिए अभी खा के देखना पड़ेगा कि अगली नहीं जुकाम ठीक ना हो रहा हो सही है। तो रबड़ी फलूदा या फिर आइसक्रीम खाएं और चटकारे लगाएं और बीमारी को दूर भगाएं। थैंक यू फॉर वॉचिंग, टेक केयर।